guys, so today's shorts is brought by for me. So get ready with me. So आज कैसे get ready होती हूँ मैं वेडिंग के लिए। सबसे पहले मेरे को ये पहनना है तो फर्स्ट पहन लेते हैं। So ये पहन लिया है, देन अब मैं पहनूंगी ये वाली जीन्स। So wearing it. तो मैंने पहन लिया है, मेरा ड्रेसअप इस टाइप का है, मैंने पूरा वैसे पहना है। देन अभी मैं आपको मेरे शूज़ दिखाती हूँ। सो गाइज मैंने जो शूज़ पहने हैं वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये वाले मैंने शूज़ पहने हैं। लुक गुड। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। या आपको भी ऐसी वीडियोस और चाहिए, गेट रेडी विद मी। सो लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। बाय बाय। और अगर मेरा हो सकता है तो मैं हेयर स्टाइल भी बनाऊंगी, तो आपको नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊंगी। बाय बाय। फिर हो सकता है मैं इसी पार्ट में दिखाऊँ। गाइस इतनी सी मेरी हेयर स्टाइल है, देन आई एम रेडी। सो